तो भाई यहाँ पे मैं वापसी आ चुका हूँ भाई तुम लोगों के लिए एक और गेमिंग पीसी बिल्ड है कि जिसका बजट होगा 30,000 रुपए। अब देखो यार ये वाला जो पीसी बिल्ड है भाई ये इंटेल बेस्ड पीसी बिल्ड है। यहाँ पे जो तुम लोगों ने जो था बेस्ट प्रोसेसर को जो था यूज करा है। और एक चीज ध्यान रखने वाली ये है कि भाई इस पीसी बिल्ड में जब आप ग्राफिक कार्ड लगाओगे ना फ्यूचर में कभी भी, तो भाई आप ये लगा लो आप सारे गेम्स को जो था 1080p रेजोल्यूशन पे वो भी अच्छी खासी हाई और अल्ट्रा हाई सेटिंग्स पे जो होता है चला सकते हो। तो मैंने एक एक करके जो था सारे कंपोनेंट्स जो होता है तो मैं बताऊंगा। मैंने यहाँ पे मेरी फेवरेट चीज जो होती है मेरी कॉपी, उसके अंदर जो था सारे लिख रखे हैं। तो एक एक करके सारे कंपोनेंट्स के बारे में जो था बात करेंगे। वीडियो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो भाई वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना इसी तरह के पीसी कंटेंट के लिए। तो चलो अब स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पे जो हम लोगों ने प्रोसेसर यूज करा है भाई वो है हमारा i3-10105, जो कि भाई आप ये लगा लो थोड़ा सा रिफाइंड वर्जन है आपके i3-10100 का। उससे थोड़ी सी बेटर जो आपको परफॉर्मेंस ऑफर कर देता है। भाई ये वाला जो प्रोसेसर है इसके अंदर आपको 4 कोर 8 थ्रेड्स मिलते हैं, जो कि भाई काफी ज्यादा अच्छे हैं। मतलब आप लोग गेमिंग कर सकते हो, जब आप फ्यूचर में ग्राफिक कार्ड लोगे एडिटिंग कर सकते हो, स्ट्रीमिंग जो होती है भाई 1080 पे 30 FPS वाली वो भी जो है यहाँ पे कर सकते हो। अगर हम लोग यहाँ पे क्लॉक्स की बात करते हो भाई यहाँ पे 3.7 गीगाहर्ट्ज का जो है बेस क्लॉक मिलता है और 4.4 गीगाहर्ट्ज का होता है टर्बो बूस्ट क्लॉक मिलता है। और भाई 4.4 गीगाहर्ट्ज होता है ना लिटरली बहुत ज्यादा है किसी भी काम के लिए। यहाँ पे अगर हम लोग ग्राफिक्स की बात करते हो भाई यहाँ पे आपको इंटेल के इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स मिलते हैं। अब जिन लोगों को नहीं पता भाई यहाँ पे मैं इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स की परफॉर्मेंस बता देता हूँ। यहाँ पे आपको UHD 630 जो होता है देखने के लिए मिलता है। और जो ये वाले इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स है भाई आप इसके अंदर 1080p की लो सेटिंग्स में और 900p की मीडियम सेटिंग्स में बहुत सारे गेम जो है चला सकते हो। मतलब आप लोग यहाँ पे GTA 5 हो गया उसको खेल सकते हो, PUBG जो होता है उनको चला सकते हो। बस आपको जो था भाई लो मीडियम सेटिंग्स के बीच का जो कॉम्बिनेशन होता है उसको रखना पड़ेगा। अगर आप लोग फ्यूचर में कोई ग्राफिक कार्ड लेके इसके साथ पेयर अप करोगे ना तो फिर जो था भाई आपके सारे गेम जो था बड़े प्यार से जो था चल जाएंगे। अब यहाँ पे गाइस इस प्रोसेसर की प्राइस की बात करें तो ये प्रोसेसर जो था भाई आपको 12,650 रुपए का प्राइम ABGB के ऊपर जो है देखने के लिए मिल जाएगा। अब यहाँ पे भैया बारी आती है हमारे मदरबोर्ड की। तो देखो यार मदरबोर्ड में जो मैंने यूज करा भाई वो है MSI का H410MA Pro मदरबोर्ड, जो कि 30,000 रुपए के बजट के अंदर काफी अच्छा मदरबोर्ड है। भाई इस वाले मदरबोर्ड में जो था आपको 2 रैम स्लॉट जो है देखने के लिए मिल जाते हैं। तो आप लोग जो है डुअल चैनल रैम जो है लगा सकते हो। यहाँ पे अगर हम लोग स्पीड की बात करते हो भाई रैम की स्पीड जो है काफी ज्यादा इन लोगों ने दे रखी है। ऑलमोस्ट भाई 3000 मेगाहर्ट्ज तक जो होता है भाई ये वाला मदरबोर्ड जो होता है रैम को सपोर्ट करता है। यहाँ पे देखो अगर मैं VRMs की बात करूँ तो भाई यहाँ पे VRM और हीट सिंक में आपको ज्यादा कुछ भी नहीं मिलता है। बस इतना बोलूंगा भाई जो टेम्परेचर है वो नॉर्मल रहेगा, ज्यादा ऊपर नहीं जाएगा क्योंकि जो हमने प्रोसेसर यूज करा है वो इतना हीट नहीं होता है। यहाँ पे अगर हम लोग पोर्ट्स की बात करते तो भाई यहाँ पे HDMI पोर्ट जो है आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो भाई आप लोग अपने मॉनिटर को आराम से HDMI पोर्ट में प्लग कर सकते हो। यहाँ पे अगर हम लोग थोड़े स्टोरेज ऑप्शन से बात करें तो भाई यहाँ पे आपको 4 SATA पोर्ट मिल जाते हैं। तो भाई आप लोग जो है 4 हार्ड डिस्क जो है यहाँ पे लगा सकते हो। यहाँ पे एक SSD वाला पोर्ट दे रखा है M.2 वाली SSD, जिसके अंदर जो है भाई आप लोग NVMe वाली SSD को प्लग कर सकते हो, जिसकी वजह से आपके कंप्यूटर की जो ओवरऑल स्पीड है भाई वो काफी ज्यादा जो है अच्छी रहेगी। अगर हम यहाँ पे वारंटी की बात करें तो भाई इस वाले मदरबोर्ड में आपको 3 साल की जो है वारंटी देखने के लिए मिलती है। और जो ये वाला मदरबोर्ड है भाई इसका प्राइस है 5,500 रुपए। ये मदरबोर्ड जो है आप लोग MD कंप्यूटर्स पे जो है देखने के लिए मिल जाएगा। काफी बढ़िया भाई मदरबोर्ड है बजट के अंदर। अब यहाँ पे भाई बारी आती है हमारे रैम की। तो भाई यहाँ पे मैंने सिर्फ एक स्टिक लिए 8 GB रैम की, जो कि कॉर्सर की तरफ से आती है। और भाई ये वाली रैम जो था ना काफी ज्यादा फ्यूचर प्रूफ है। तो भैया देखो ये वाली रैम इसलिए फ्यूचर प्रूफ है क्योंकि भाई यहाँ पे जो स्पीड है वो 3000 मेगाहर्ट्ज की जो हमको दे रखी है। और जो ये प्रोसेसर है ना i3 वाला ये सिर्फ जो होता है 2666 मेगाहर्ट्ज तक जो है सपोर्ट करता है। तो अगर आप लोग इन फ्यूचर अगर आप लोग इंटेल या AMD का कोई नया प्रोसेसर लेते हो जो मार्केट में आता है तो भाई उसमें जो था आपको ये वाली रैम जो है काफी ज्यादा जो है बेनिफिट देगी। अगर यहाँ पे इसके प्राइस की बात करें तो भाई 3,150 रुपए जो था इसका प्राइस है। प्राइम ABGB के ऊपर जो है देखने के लिए मिल जाएगा और 3 साल की वारंटी जो था इसके साथ आपको देखने के लिए मिलती है। तो भाई यहाँ पे अब बारी आती है भाई हमारे स्टोरेज ऑप्शंस की। तो भाई यहाँ पे स्टोरेज ऑप्शंस में जो होता है अब जो होता है मैंने SSD इंक्लूड करी है। यहाँ पे हम लोगों ने हार्ड डिस्क जो होता है इंक्लूड नहीं करी है क्योंकि भाई देखो ऐसा है कि 2021 चल रहा है और भाई SSD जो होती है ना वो आज के टाइम में जो होता है बहुत ज्यादा जरूरी है, और वो भी भाई M.2 वाली। तो यहाँ पे जो मैंने SSD भाई इंक्लूड करी है भाई वो M.2 वाली है जिसका नाम है Kingston NV1।
अब भाई ये वाली जो SSD है बहुत ज़्यादा अच्छी है। यहाँ पे ये जो स्पीड ऑफर करती है भाई वो अराउंड जो होता है 2 GB की है रीड टाइम, ठीक है। तो यहाँ पे आपको 2 GB तक का रीड टाइम मिल जाएगा और 1.7 GB तक का जो राइट टाइम जो होता है देखने के लिए मिल जाएगा। अगर यहाँ पे जो होता है भाई हम लोग कैपेसिटी की बात करते तो ये 500 GB की है और भाई 500 GB जो होता है मेरे को काफ़ी ज़्यादा सही लगता है। मतलब आपका जो होता है इसके अंदर ऑपरेटिंग सिस्टम आ जाएगा जो कि 50-60 GB में आ जाएगा और बाकी जो होता है आप लोग अपने गेम वेम जो होता है जो आप डालना चाहते हो 1-2 चीज़ें वो यहाँ पे डाल सकते हो। एक चीज़ मैं और बोलूँगा भाई, इसका जो प्राइस है वो 4,400 रुपये और भाई इस प्राइस के अंदर काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। प्राइम ABGB के ऊपर जो आपको देखने के लिए मिल जाएगी और भाई मैंने काफी सारी वेबसाइट सर्च करी थी पर इससे नीचे जो था मेरे को नहीं दिख रही थी। तो 4,400 रुपए जो था भाई इसका ओरिजिनल प्राइस है। और यहाँ पे अगर हम लोग वारंटी की बात करते तो भाई 3 साल की जो था आपको इसके ऊपर वारंटी देखने के लिए मिलेगी। अब देखो जो लोग कहेंगे कि भाई कैपेसिटी बहुत कम है तो भाई देखो यहाँ पे आप लोग फ्यूचर में एक और हार्ड डिस्क लेके लगा सकते हो 1 TB की, ठीक है, जो कि सही रहेगी। मतलब आप बाकी चीजें उसमें डाल सकते हो क्योंकि 500 GB यार वैसे स्पेस वाइज देखा जाए तो काफी कम पड़ता है, पर फिर भी जो होता है भाई अभी SSD लेना ज्यादा बेटर रहेगा। देखो जो चीज जरूरी हो, जो गेम जरूरी हो, जैसे GTA 5 खेलना ज़्यादा ज़रूरी है हम लोगों के लिए, तो वो जो था इंस्टॉल करना, बाकी चीज़ें मत करना। जब एक काम हो जाए तो उसको हटा देना, फिर जो था दोबारा नया इंस्टॉल करना। इसकी वजह से भाई आपकी SSD जो होता है वो थोड़ी खाली भी रहेगी और आपका जो PC है भाई वो भी सही परफॉर्मेंस मोड में जो है वर्क करेगा। तो गाइस अब यहाँ पे बारी आती है हमारी पावर सप्लाई की। तो भाई पावर सप्लाई के अंदर बेसिकली मैंने जो यूज करी है वो है Corsair CV450 वॉट्स, जो कि बजट में आती है और भाई काफी अच्छे फीचर्स ऑफर करती है। जैसे यहाँ पे आपको ब्रोंज सर्टिफिकेशन जो है देखने के लिए मिलेगा। तो भाई ये अकेली ऐसी पावर सप्लाई जो इतने बजट में आती है, अच्छी भी है और भाई ब्रोंज सर्टिफिकेशन जो था ऑफर करती है। यहाँ पे थोड़े बहुत जो था अच्छे कैपेसिटर्स जो था इन लोगों ने यूज कर रखे हैं। और यहाँ पे अगर मैं फैन की बात करता हूँ भाई यहाँ पे 120 mm का फैन जो है देखने के लिए मिलता है, जो कि भाई तब मूव करता है जब आपके पीसी पर लोड पड़ेगा। तो वैसे जो नॉइज आती है ना पावर सप्लाई से, वो जो था यहाँ पे आपको देखने के लिए नहीं मिलेगी। अब इस पावर सप्लाई का जो प्राइस है भाई वो 2,750 रुपए है प्राइम ABGB के ऊपर, 3 साल की वारंटी के साथ आती है। और भाई मैं ये बोलूंगा काफी ओके वाली जो है पावर सप्लाई है। तो भैया अब यहाँ पे बारी आती है हमारे कैबिनेट की। तो कैबिनेट में जो मैंने लिया है भाई वो है एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से आने वाला ICE 120 AG। और भाई जो ये वाला कैबिनेट है ना काफी अच्छा है बजट के अंदर। इसका जो प्राइस है भाई वो 2,401 रुपए है प्राइम ABGB के ऊपर। और यहाँ पे अगर आप लोग इसको ऑफलाइन लेने जाते हो ना तो भाई मैं बता रहा हूँ आपको और सस्ता पड़ जाएगा। मतलब 2,200 रुपए का 2,100 रुपए तक का जो है देखने के लिए मिल जाएगा। और ये इस कैबिनेट के साथ नहीं ऑलमोस्ट सबके साथ है भाई। ऑफलाइन जो होता है ना वो कैबिनेट थोड़े से जो होता है सस्ते हमको देखने के लिए मिल जाते हैं। अब यहाँ पे बात करते हैं इसके फीचर्स की। तो सबसे पहला जो फीचर है भाई वो है इसके अंदर PSU श्राउड। आप लोगों को जो है इस बजट वाले कैबिनेट के अंदर PSU श्राउड जो है देखने के लिए मिल जाता है। तो भाई आपकी पावर सप्लाई की जितनी भी केबल्स है ना वो सारी जो है हाइड हो जाएंगी, जिसकी वजह से आपके PC को काफ़ी अच्छा क्लीन लुक जो होता है देखने के लिए मिलेगा। अब यहाँ पे बात करते हैं मदरबोर्ड की। तो भाई इसके अंदर हर कैटेगरी का मदरबोर्ड लग सकता है। मतलब बड़े से बड़ा ATX से लेके जो मिनी ATX आता है और जो माइक्रो ATX आता है वो आराम से जो होता है इसके अंदर लग सकते हैं। यहाँ पे राइट साइड में भाई आपको जो होता है एक ग्लास पैनल दे रखा है, जिसके अंदर भाई मैं ये बोलूँगा जो कि लुक्स होते हैं उनको काफ़ी अच्छा कर देता है। अगर आप लोगों ने कोई RGB लगा रखे तो भाई आपको काफ़ी अच्छा जो होता है ग्लोइंग इफेक्ट वहाँ पे जो होता है देखने के लिए मिलेगा। अब यहाँ पे फैंस की बात करें तो भाई पीछे की तरफ जो होता है एक फैन लगा रखा है, आगे की तरफ कोई फैन नहीं है। तो भाई मैं ये बोलूँगा जो एयर फ्लो है वो काफ़ी एवरेज सा जो होता है रहेगा। देखो मैं यहाँ पे एयर फ्लो को ज़्यादा इसलिए वो नहीं कर रहा क्योंकि भाई ये काफ़ी सस्ता कैबिनेट है एक तो, और भाई दूसरी चीज़ इसके अंदर जो प्रोसेसर हमने यूज़ करा है ना वो इतना हीट नहीं होता है। तो भाई आप लोग ये लगा लो एक फैन पीछे की तरफ लग रहा है, एक फैन CPU के ऊपर लग जाएगा, तो आपका जो PC है वो ना के बराबर सा जो है हीट होगा। ये ज़्यादा हीट जो है प्रोड्यूस नहीं करता है वाला प्रोसेसर भी। तो भाई आपको ज़्यादा टेंशन लेने की जो है जरूरत नहीं है। तो ये जो है भाई पूरा PC बिल्ड हो जाता है। इसका अगर हम लोग टोटल कॉस्ट की बात करें तो भाई 30,800 रुपये का जो है पड़ जाएगा। मतलब ये सारे प्राइजेस जो मैंने बताए हैं उसके हिसाब से। अगर आप लोग कैबिनेट को भाई ऑफलाइन लोगे तो भाई हो सकता है ये PC जो होता है आपको 30,500 रुपये 30,500 रुपये तक का जो है पड़ जाए। अब यहाँ पे भाई बारी आती है कौन सा ग्राफिक कार्ड जो था भाई मनीष भाई इसके अंदर हम लोग पेयर कर सकते हैं। तो देखो इसके अंदर ग्राफिक कार्ड जो काफ़ी सारे पेयर अप करे जा सकते हैं। अब आपके बजट के ऊपर डिपेंड करता है। मैक्सिमम से मैक्सिमम जो होता है भाई आप लोग 1660 सुपर जो है इसके अंदर लगा सकते हो, जो कि मतलब पिछले से पिछले साल आया था।
1660 सुपर लगा सकते हो, 1650 लगा सकते हो, 1650 सुपर लगा सकते हो। और जो पुराने ग्राफिक कार्ड है 1050 Ti और जितने भी नीचे वाले हैं ना GTX 750 Ti, GTX 1030, वो सारे जो है लगा सकते हो। बस मैक्सिमम में जो है 1660 सुपर लगेगा, इससे ऊपर मत लगाना, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जो है भाई बॉटलनेक जो है आपका ये वाला जो प्रोसेसर है आपके ग्राफिक कार्ड को करेगा। और भाई RTX सीरीज में तो कुछ भी मत लगा देना, आपके पैसे ये लगा लो बर्बाद हो जाएंगे, क्योंकि भाई यहाँ पे जो CPU है ना वो बॉटलनेक करना चालू कर देगा आपके ग्राफिक कार्ड को। फिर भाई आपके जो पैसे हैं ना वो बिल्कुल ही वेस्ट जो होता है हो जाते हैं। तो गाइस यार यही था भाई इस वाली वीडियो में। जितने भी पार्ट्स के लिंक है ना मैंने वो सारे डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। मैंने Amazon के भी डाल दिए जो अवेलेबल थे, और मैंने MD कंप्यूटर्स और प्राइम ABGB के लिंक्स डाल दिए हैं, वो सारे जाके आप लोग देख सकते हो। और भाई अगर तुमको ये वीडियो अच्छी लगी तो भाई इसको जो है लाइक कर देना, एक थम्स अप देना, इससे बहुत फर्क पड़ता है, हमारी वीडियोस काफ़ी लोगों तक जो है पहुँचती हैं। और दूसरी चीज़ भाई सब्सक्राइब कर देना, ठीक है, सब्सक्राइब कर देना। और भाई मैं मिलता हूं आपसे कल की एक और नई वीडियो में।